से खेलने जा रहे हैं रेमी 5। इसमें हम न्यू प्लेसेस पे आज खोलेंगे। तो चलते हैं। अभी हम पहुंच चुके हैं। इधर हमारे ग्राफिक्स कैसे हैं, अल्ट्रा। इसको अब थोड़े ग्राफिक्स अच्छे हो, वैसे भी अभी मेरी लैग नहीं करेगी। तो इधर भी मुझे कुछ मिलेगा भी नहीं कभी। सीढ़ियों पे चढ़ते हैं। आजकल मैं ज़्यादा ही लेट कर रहा हूँ मेरे उसमें। न्यू रास्ता खोलते हैं। आ जाओ। इसके अंदर क्यों आ रहे भाई, क्यों आ रहे हो? तो मेरे को छोड़ दो। छोड़ दिया इतना तो मैंने। तो गाइस ये न्यू प्लेस आप प्रोवाइड की से खोल सकते हो। तो इधर हम रूम की उठाते हैं। तो यार अभी तक मुझे वो नहीं मिला ना, वेपन की नहीं मिला। तो वो भी तो भेज दिए मुझे। ये दरवाज़ा शायद 1.3 में खुले। ये तो मैंने खोल दिया दरवाज़ा। आ जा बच्चा क्या करोगे? पीछे हट जाएगा ना, मैं आगे से। तो गाइस थोड़ी सी क्लचेस तो आते हैं मुझे। आज ग्रेडी के मैच देखेंगे। क्यों आ रही है सुपर ग्रेडी का ठोक दिया। अबे यार इसका नाम एंजेलिना या सेलेंड्रीना बॉबी पर अभी हम जमाना बताइए है इसको सुपर ग्रेडी। ओके डांस करने जा रही है गाइस। देखना अभी इसका नाच सही से गाना चलाएगी अभी। तो देखो कैसे नाच रही है। बाय गाइस, ग्रेडी का नाच देखने अभी तो मेरा अभी बढ़ रहा हूँ गाइस ग्रेडी का नाच देख के।